नमस्कार दोस्तों, इनफाइनाइट होम्योपैथिक में आपका स्वागत है। आज हम कफ कोल्ड की बात करेंगे, यानी खांसी। लगातार खांसी आना, उल्टी आना, उसका सबसे अवधि है एंटीमटाड। नंबर 2 में आता है ब्रायोनिया, नंबर 3 में आता है कैप्सिकम और नंबर 4 में आता है, आपको दम रहे तो पैसिफ्लोरा क्यू 6 बूंद 3 बार लें। और यदि उसके बाद भी आराम नहीं मिले तो ड्रोसेरा महीने में 1 खुराक ले। आपका खांसी खत्म हो जाएगा, यानी समाप्त हो जाएगा। गर्म पानी का सेवन करें और ठंडी से बचें। जय हिंद, जय भारत।